सकते हैं, या डबिंग कैसे होती है। सिमिलरली फिल्म में और एक इंपॉर्टेंट पार्ट आता है जिसके बिना फिल्म कंप्लीट हो नहीं सकती, जिसे हम फॉली साउंड कहते हैं। आप में से कोई है जो फॉली साउंड के बारे में जानता है? किसी ने टेक्निकली सुना है ये वर्ड? शायद आप लोगों ने यस यस मैम, आपने हाथ उठाया था। इस फॉली साउंड के बारे में कुछ बताना चाहोगे? ओके, यूट्यूब पे देखा था आपने, प्रैक्टिकली कभी देखा है मतलब ऐसा? ओके, तो एग्जैक्टली फॉली साउंड होता क्या है? फिल्म में जितने सारी हरकतें होती है इन्हें आवाज देने के फॉली साउंड काम करता है। जहाँ पे डायलॉग्स नहीं होते पर हरकतें होती है, जैसे किसी दरवाजा खोल दिया तो हमें दरवाजा खोलने की आवाज आती है, गाड़ी रुक गई तो ब्रेक की आवाज आती है, यहाँ तक कोई खाना भी खा रहा है तो हमें प्लेट की भी आवाज आती है। तो ये जो सारी छोटी मोटी आवाजें हम अलग से रिकॉर्ड करके वो सीन में यूज करते हैं, जिन आवाजों को हम एक्चुअल में रिकॉर्ड नहीं कर सकते, उन्हीं आवाजों को फॉली स्टूडियो में बनाया जाता है। जैसे डबिंग के स्टूडियो होते हैं, रिकॉर्डिंग के स्टूडियो होते हैं, वैसे फॉली साउंड रिकॉर्ड करने के भी स्टूडियो होते हैं। तो स्टूडियो में इसकी रिकॉर्डिंग कैसे होती है, प्रैक्टिकली साउंड कैसे रिकॉर्ड करते हैं, यहाँ पे हम दिखाने वाले हैं आपको। और कुछ फिल्म के एग्जांपल यहाँ पे दिखाऊंगा आपको मैं। इसमें से फर्स्ट होगा, आप लोगों से कितने लोगों ने मिशन मंगल मूवी देखा है जो अक्षय सर की आई थी? ओके, 20% लोगों ने तो देखा है। उसमें ज्यादातर ने अपनी जो आवाज सुनी थी वो है रॉकेट की आवाज। ये भी एक फॉली साउंड है, फेक साउंड है। तो ये आवाज किस तरह से बनी होगी आइए देखते हैं वीडियो के साथ। फॉली साउंड रिकॉर्ड करने के लिए इस तरह के स्पेशल माइक यूज किए जाते हैं स्टूडियो में। ये इतने सेंसिटिव होते हैं कि सुई गिरने पर भी आवाज कैप्चर कर लेते हैं। तो सारे फॉली साउंड इसी तरह के माइक से रिकॉर्ड किए जाते हैं। और ये जो वीडियो देख रहे हो इसे आवाज नहीं है, आवाज हम इस माइक से देंगे जिसे हम फॉली साउंड कहते हैं। तो किस तरह से फेक आवाजें रिकॉर्ड की जाती है फिल्मों में। किस तरह से फेक आवाजें रिकॉर्ड की जाती है। आपने सुल्तान फिल्म देखी होगी। कहने को तो ये स्टेडियम का कुश्ती का सीन है, लेकिन ये जब शूट हुआ तो अकेले में शूट हुआ। ये खुदकशी कर रहे दोनों हीरो हीरोइन खाई में। जब शूट हुआ तो ये हरे गद्दे पे गिरे थे ताकि खाई में। पीछे आग लग रही है, अगर असली आग होती तो सब ये देखिए, सब क्रोमा का कमाल है। सारी लोकेशन ये देखिए, आग में कैसे। फिल्म का नाम RRR। ये पुल के ऊपर, समुद्र के ऊपर पुल है, वो बनाया गया समुद्र। सब ग्राफिक्स का कमाल है, पूरा बेमिसाल है। फिल्म का नाम दंगल हरियाणवी कुश्ती पे आधारित है। फिल्म का नाम पुष्पा झुकेगा नहीं सारा। इस फिल्म का जंगल मिलेगा नहीं सारा, मिल जाए तो बताना। ये जंगल बनाया गया है, आसमान का शॉट, पहाड़ी का शॉट, लकड़ी का शॉट, गुड्डों का शॉट, सबको जोड़ के ये ट्रक मिल जाए तो बताना भाई साहब गुमशुदा है ट्रक मेरा। सब ग्राफिक्स का कमाल है। कृष्ण, शक्तिमान, स्पाइडरमैन कैसे उड़ते हैं देख लीजिए। Mùi sữa. लो साहब एयरपोर्ट पहुंच गए। आपने सब फ्लाइट से आया तो बताइएगा। बाहुबली ये ग्राफिक्स का पशु है। असली होता तो हीरो का पंचर हो जाता।
आवाज़ रिकॉर्ड की जाती है और ऐसी आवाज़ रिकॉर्ड करने के लिए एक बंद स्टूडियो